माइंड व्यू। जैसे हम लोग ने कहा था अगली वीडियो में हम लोग आपको व्यू दिखाएंगे, वो बैटरी खत्म हो गई थी, मैरिन दिखाएंगे, मतलब आप करोगे और बर्ड्स में जाएंगे कैसे है ऐसी वीडियो थी। तो गाइस आज की वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो नहीं शॉर्ट, सॉरी हाँ मतलब शॉर्ट की। अगर आपको शॉर्ट अच्छा लगा लाइक करिए, चैनल पर जरूर सब्सक्राइब करिए प्लीज। नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए गुड बाय और शेयर भी करिएगा। और मिलियन में व्यूज आने चाहिए हम लोग के, और लाखों में करोड़ों में। ठीक है, बाय बाय, टाटा।